रादे रादे दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे उसदी पहुदे से उगत कराऊंगा जिसको कि हम लोग जिमी कंद सूरन और विविन्द छेत्रों में बहिन विन्द नामों से जानते होंगे हम लोग इसको यह देख लिए इसकी पत्तियां लगाये थे काफी बले पेंड हो ग तरह देखे सफेट बीच में डियाइन होती है पत्तियां यह पहिचान लीजिए आप यह बड़ा लजी में कंद है इसकी सब्जी बनाकर खाई जाती है पाईस जो है पाईस वाले मरीज इसको खाएं तो बहुत अच्छा लाब होता है इसका भी मैं आपको कंद दिखा देत पंद लगे हुए है इसकी जो है सब्जी बवासित में बहुत लाब करती है इसकी सब्जी बनाने लिए आप जो है इसको हमारे पुराने बुझरिक लोग थे बताते हैं कि नीम के नम इसकी इमली की पाती में के साथ इसको बाल लिए थोड़ा बख्ठाईला अलग टाय को स प्रिसको जो है सब्जी बनाई आती सुखी सब्जी तो इसका जो है वह तत्व बख्ठाईला पन चला जाता है खटाई के साथ इसको जोच किया आता है पाइस लोगी इसको खाएं इसका उप्योग करें पहिचान मैंने आपकी कराई दी है काफी सारे लगाये थे हमने तो आप काफी बड़े हो गए इसमें दो तिन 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 तक का तिन तिन किलो तक के कंद निकलते हैं यह देखिए इसी में चोटा होता है मैं उसकी भी कि इसके बाद वाली वीडियो में आप इसी बड़े वाले जिमिकंद को देख लिए तना हलका हलका रोने कोई से निकले होतने हैं देखिए पत्तियां कि प्यारे पोड़े हैं यह देखिए इनका उपयोग करें और जो है अपने जीवन को स्वस्त बनाएं तो नहीं आज कर आदमी बहुत प्रहसान रहता है अभी मैं जब आपको छोटी वाली वीडियो इसके बाद मेरी वीडियो छोटी वाली जिमिकंद जंगली जिसको जंगली जिमिकंद बोलते हैं जैसी उसका मेरा नभूत प्रियोगा इनके सब यूज कर चुके हैं लेकिन आप लोग भी करें अग्रेजी मिडी सिर्मेट को जाओगे आपरेशन हो जाएगे बस आपरेशन कर देंगे फिर दुबारा हो जाएगी पहिचान लें इसको लगा हुआ मैंने आपका इससे पर्चे कराया कंद काफी बले बले हो गए इमली पतिया ना मिले तो इसको खटाई जो आम वाली खटाई होती उसमें जिसे छिलका होता उसके साथ बाल ने फिर्ज की सबजी बनाएं बलेया एकदम सबजी बनती है जा सूखी बना लें जा ह सब्सक्राइब आपके से बल्चाइब लगती है उसका प्रियोग करें जा एक चीजों कि छलन बस खतम होता जा रहा इसलिए जो है थोड़ा कष्ट होता है नहीं तो यह सब चीज़ें नहीं अपने बीमारी नहीं थी ना जब से अंग्रजी दवाईयां आई तब से बीमारी आई नहीं तो बीमारी नहीं थी चलिए इस एक साथ में अपनी वाले को राम देता हूं धन्यवाद जय जय बारत